हम ये गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। एक्सेस 125 ओल्ड मॉडल है हमारे पास। देखो इसमें से ऐसा आवाज़ आ रहा है। देखो इसमें से आवाज़, ये वाला आवाज़ देखो, यहाँ से आवाज़ रहता है वो मैग्नेट में से रहता है ये आवाज़। अगर आपको कभी भी ऐसे आवाज़ लगे तो आप तुरंत फॉरमैन के पास जाइए, नहीं तो क्या है, अंदर कुछ अगर नुकसान ज़्यादा होगा तो आपको फिर ज़्यादा दिक्कत पड़ेगा। तो हम इसका अब ओपन करेंगे, इंजन को बाहर निकालेंगे, फिर आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए एक्सोस 125 में इंजन में से साउंड आ रहा है, तो मैं उसको आपको दिखाऊंगा कि उसके अंदर कहाँ से साउंड आ रहा है और क्या क्या दिक्कत हो रहा है। ये गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो उसमें इंजन में से आवाज़ टिक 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 आवाज़ रहता है। तो हमने देखा उसमें हेड में से तो आवाज़ नहीं आ रही है और टैपेट का भी आवाज़ नहीं है, तो उसमें कोई और ही आवाज़ है। वो आवाज़ मैग्नेट साइड से रहता है। तो आपको मैं दिखाऊंगा कि इसमें क्या दिक्कत है, और आप ये वीडियो पूरा देखिए ताकि अगर आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आपको जल्दी सॉल्यूशन होगा और आप ठीक भी करवा सकते हैं। अगर आप मैकेनिक हो तो आपको जल्दी प्रॉब्लम मिल जाएगा, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना पड़ेगा। तो चलो देखते हैं पूरा वीडियो, और ये वीडियो पूरा आप वॉच कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। चलो अब हम इसका इंजन बाहर निकाल लिया है एक्सेस का। हम इसको अब खोलेंगे, पूरा मैग्नेट साइड को ओपन करेंगे। मैग्नेट में इसमें क्या आवाज़ आ रही है। इसको सबसे पहले ऑयल निकाल के बाद ऑयल करना है। पूरा वीडियो आप देखिए, मैं आपको पूरा दिखाऊंगा, खोलूँगा, पूरा दिखाऊंगा खोल के आपको, कहाँ पे फॉल्ट है वो भी दिखा दूँगा। कर देते हैं, ऑयल ले लेते हैं यहाँ से, थोड़ा बोल्ट को बंद कर लेते हैं ताकि ऑयल बाहर ना आए। इसमें से आवाज़ बहुत रहता है, तो कस्टमर को बार बार दिक्कत हो रहा है, बोल रहा था कि आवाज़ हमने ठीक करवाया कहीं पे लेकिन हुआ नहीं है। तो हम इसका पूरा सॉल्यूशन निकालेंगे आज। अगर आपको भी ऐसी आवाज़ रह रही है तो आप ज़रूर से वीडियो देखिए पूरा। यहाँ पर 12 का बॉक्स लगेगा, इससे हम खोल लेते हैं। अब हम ये वीडियो को थोड़ा तेज़ कर देंगे ताकि आपका ज़्यादा समय बिगड़े नहीं इसमें, और आपके पास भी ज़्यादा समय नहीं रहता है, तो हम ये वीडियो को थोड़ा तेज़ कर लेते हैं। अब हम इसका पूरा कवर बाहर निकाल लेंगे, फिर आपको दिखाएंगे अंदर मैग्नेट में से, मैग्नेट को बाहर निकाल के अंदर क्या फॉल्ट हुआ है। जो मैग्नेट में से आवाज़ आ रही थी उसका हम आपको दिखाएंगे कहाँ पे दिक्कत है। देखो हमने पूरा मैग्नेट बाहर निकाल लिया है। इसमें क्या दिक्कत हुआ है, मैग्नेट में एक्सेस में देखो यहाँ फॉल्ट रहता है, मैंने आपको बोला था। ये मैग्नेट हमने बाहर निकाल लिया है पूरा। देखो ये वाला जो रहता है एलन की बोल्ट, ये सब लूज़ हो गए। देखो पूरा लूज़ है, आपको दिखाता हूँ मैं। देखो ये देखो पूरा लूज़ है। ये हमने खोला है, यही फॉल्ट, इसमें प्रॉब्लम है। ये तीनों के तीनों लूज़ हो गए। तो बस आपको एक ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, इसको फिट करके इसको आप पूरा कस लोगे, कस के फिट कर दोगे तो फिर एक आपका आवाज़ फॉल हो जाएगा।
चलो अब हम इसको पूरा फिट करेंगे, बाद में दिखा दें आपको। हम इसमें यहाँ से ये बोल्ट का जो रहता है थ्रेड वाला जो भाग, वहाँ पे हमने थोड़ा थोड़ा फेविक्विक लगा दिया। देखो ये आप फेविक्विक लगाओगे तो क्या है, इसमें बाद में बोल्ट निकलने का चांस नहीं रहेगा। तो आप ये हो जाता है, इसका चांस निकलने का बहुत कम हो जाता है। तो आप फेविक्विक भी आप लगा सकते हैं अगर आपको लगाना है तो। करने के बाद हाँ, फिट करने के बाद हम इसमें अब फिट कर देंगे, पूरा बॉक्स को लगा देंगे अंदर। अभी हम वीडियो को थोड़ा तेज़ कर देते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं इसमें, हम थोड़ा वीडियो को फास्ट कर देंगे ताकि आपको जो दिखाना है वो हम बड़ा बड़ा दिखा दें। बाकी इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, इसलिए हम वीडियो को थोड़ा ज़्यादा भगाते हैं और बाद में हम इस गाड़ी को चालू करेंगे, आपको दिखाएंगे। पूरा आवाज़ कंप्लीट कर दिया है। और एक फ़ैन रहता है, अब हम ये फ़ैन को भी लगा देंगे। इंजन में जो फ़ैन रहता है वो इंजन को क्या है, इंजन को ठंडा रखता है, इसलिए हम इसको भी फिट कर देंगे। इसके बाद हम इसको पूरा जो पीवीसी का जो कवर रहता है वो भी हम उसको भी पैक कर लेंगे। देखो हमने अब पूरा इंजन को फिट कर लिया है, सब वो बोल्ट सब लूज़ था उसको सब मिला के सब पूरा फिट कर दिए। अब हम ये गाड़ी में इंजन को फिट कर देंगे, फिर आपको दिखा दे। इसमें आवाज़ एकदम बिल्कुल ठीक हो गया, थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं आ रहा है। चलो देखो अब इसने इसको हम पूरा फिट कर दिए है, पूरा काम हो गया है गाड़ी का। देखो अब हम आपको इसका आवाज़ दिखा दे, स्टार्ट कर दे इसको। देखिए ये स्टार्ट हो गया, पहले कैसी आवाज़ थी और अब देखो आप बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। आप कहीं से भी देख लो, पूरा साइलेंट कर दिया। तो आप एक्सेस में अगर ऐसी आवाज़ रहती है तो आप इतना काम करके उसको पूरा आवाज़ बंद कर सकते हैं। इसमें बहुत तरह की आवाज़ रहती है, लेकिन आपको पता करना पड़ता है कि कौन सा आवाज़ है। तो चलो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए, और मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।